तीन डिजाइन है सारे। सुरगम वेरी एक्सपेंसिव मम्मी, मेरी शादी नहीं है। खाली ऊपर बना रही है, मैं पूरा बनाऊं। वीडियो कॉल करूंगा और काटते रहूंगा बस। कपड़े देखने कैसे खत्म होते हैं 2 मिनट। Hi guys, what's up? Welcome back to my channel. Welcome back to another video. For today's video, we are doing yet another outfit from scratch. Shaadi season mein I had this outfit from scratch initially planned for Sagar Bhaiya Sangeet aur yahi outfit banne wala tha, yahi outfit main pehenne wali thi. But jab ban gaya tab mujhe realize hua ki iska color is going to match same to same with Purnima's outfit, Sangeet wala hi, because maine uska outfit baad mein dekha. Actually, maine pehle dekh rakha tha, but it didn't click me when I was buying my fabric and that's when the clash happened. So I was like, you know what? I'll just make a new outfit for my Sangeet. I don't want to be in the same color palette as Purnima. She's the sister of the groom, so I really wanted her to shine and wear her that color outfit. Wo color palette abhi jaise hum outfit mein jayenge tabhi aapko samjhoga, isliye main intro baad mein kar rahi hu. Kuch pehle ke intro mein maine pura bola ki Sagar Bhaiya ke Sangeet ke liye hum aisa banayenge aur fir wo maine Sangeet pe nahi pehna. But I had also my cousin's engagement to attend and I had another occasion where I could wear this outfit, and his engagement ka color palette was pink and purple only. So then I was like, this is perfect, we can just wear it for this function and make another outfit for my Sangeet. So that's how the outfit went about. When I had this outfit initially in mind, मुझे एक गाउन बनाना था. बहुत टाइम से ना मैंने देसी गाउन नहीं बनाया, like an Indian designer gown. You know, gowns have their own eliteness to it. You don't need a pant, you don't need dupatta, you don't need anything. You just buy good fabric and buy good lace if you need, and just make a nice outfit. वो इतना easy going होता है. Gowns पहनना बहुत easy भी होता है, because आप function में एकदम घूम फिर सकते हो, मस्त नाच सकते हो. तो ये एक संगीत outfit भी बहुत अच्छा बनेगा. Flair is there in this outfit and that's what I kept in mind, like fun and flair होना चाहिए. तो पूरा संगीत के माइंडसेट से खरीदा था. बट इट्स अ वेरी गुड लाइक कॉकटेल अप्रोप्रिएट, एंगेजमेंट अप्रोप्रिएट आउटफिट आल्सो. इट्स अ गाउन विद अ लिटिल बिट ऑफ कट एंड अ लिटिल बिट ऑफ एज टू इट. आई रियली लाइक हाउ इट्स टर्न्ड आउट, बिकॉज़ अब मेरे पास पूरा आउटफिट रेडी है. आई एम श्योर यू गोना एंजॉय द प्रोसेस ऑफ द मेकिंग ऑफ दिस आउटफिट. बिफोर वी मूव अहेड इनटू द मेकिंग ऑफ द आउटफिट, आई नीड टू टॉक अबाउट हाउ गुड माय हेयर हैज बीन लुकिंग डिस्पाइट द न्यू हेयर कलर, जो मैंने काफी लाइट किया इस बार. एंड आई हैव मैनेज टू रिवर्स द डैमेज फ्रॉम द हेयर कलर एंड द हीट स्टाइलिंग दैट आई रेगुलरली गेट डन एंड ऑल ऑफ दैट इन माय using my Tresemme Bonplex repair range. I have spoken about this in the past as well, and this range has been curated so beautifully to reverse the damage that your hair faces due to heat styling or hair color. I first use the shampoo on my scalp. The shampoo has 4% bonding active, cleanse my scalp really well. Take the excess shampoo and just wash the rest of my hair. Follow it up with the conditioner, because the conditioner has 6% bonding active, which helps in creating millions of hair bonds and also reverses hair damage from the inside out. I apply from the mid lengths to the end. I keep this for about 5 minutes before I wash it all off. And post shower, just this one step does miracles for your hair. That is using the Tresemme Bonplex hair oil on your damp hair. You can see how much of this I've used, and now I even have a refill. It's truly liquid gold for your hair. It repairs damage beautifully. It makes your hair super manageable, and you will love the texture of your hair and how soft it feels post applying this serum. You can even use it on your second and third day of hair wash if you feel like your hair is looking frizzy or you want to step out somewhere and just make it look manageable. This hair oil is beautiful, especially for the price point. This whole range is enriched with bonding complex technology. Isn't that amazing? So you can click the link in the description box and check out the Tresemme products. I would also like to thank them for partnering with me for today's video. Now let's go fabric shopping. Flashback. These are the references we have, mamma. See? Oh, nice. I didn't like that upper ka wo hai. Cutwork hi wo acha hai. Mere ko ye cutwork. Cutwork nahi. Haan nahi, upper ka ye lagane ki zarurat nahi hai. Scarf ke jaisa. Ye nahi chahiye. Sirf wo neck aur ye jo cuts hai na, because that portion of my body is nice. I like it. Mama, you buy for yourself. What suitcase? I don't know. इसके ऊपर डाई नहीं है। नहीं डाई नहीं है।
गाउन बनेगा इसमें गाउन बनेगा ये पन्ना कितना है 60 का पन्ना आई लाइक इट व्हाइट भी बना सकते हैं कुछ कलर थीम नहीं है अच्छा एक व्हाइट की क्या एक व्हाइट है एक ही व्हाइट बनाया मैंने आज तक पिंक बताओ ना पिंक मुझे सेकंड वाला है और ऊपर एमरल्ड वाला भी बताओ ब्लैक भी दिखा और इसमें जो ब्लैक था वो भी जो है ना जो था आफ्टर द फर्स्ट व्हाइट आई हैव नॉट मेड अ सिंगल व्हाइट कितना रुपया मीटर 3,500 ब्लैक इज लुकिंग मम्मा ब्लैक में व्हाइट जैसा मजा नहीं है ये सब चीज में बात लाइट ही कलर अच्छा लगता है ब्लैक नहीं अच्छा लगता इन माई माइंड आई हैड अ लैवेंडर A shade of lavender, like something like that. This is something like in the color palette of this or that. मुझे lavender में दिखाना ना purple lavender shades में. हाँ दिखाओ बट इट लुक्स डिफरेंट ऑन अ डिफरेंट कलर लाइक हाउ दिस वाज लुकिंग गुड ऑन व्हाइट एंड दैट वाज नॉट लुकिंग गुड सी दिस इट्स नाइस ना व्हाई यू एंड आई हैव वेरी डिफरेंट टेस्ट मदर बट दिस कलर वोंट स्टैंड आउट दिस कलर तो आई डिडंट लाइक इट ऑल दिस इज सो ये कितना रुपया मीटर है 3,095 1,500 रुपया मीटर का रेंज नहीं है क्या 1,500 नहीं है 2,000 से 1,800 तक आएगा रेंज इधर सब 3,000 के ऊपर रेंज आएगा बाप रे फिर लास्ट टाइम जब मैंने ये वाला देखी थी तब ये इतना महंगा नहीं था ये जब मैं देखने आई थी नहीं नहीं अरे अब भी मैं दिवाली पे साड़ी बनाने आई थी तभी ये कपड़ा था ये कितना रुपया मीटर है 2,500 हाँ दिस आई वाज गोना टेक फॉर द साड़ी का ब्लाउज ये वाला दिखाओ ये दोनों हटाओ इसके ऊपर से और आई रियली लाइक दैट बेबी ब्लू ऑल्सो मम्मा द फर्स्ट बेबी ब्लू ये अच्छा है ना दिस इज नाइस ना दिस कलर इज व्हाट आई हैड इन माइंड तो इसके साथ नीचे क्या लेंगे कि ऊपर क्या लेंगे अच्छा तुमने लाइनिंग बुला ली थी ऑलरेडी वेरी फास्ट अजहर इज नॉट येट कम ये कितना रुपया मीटर है 495 सुलगम वेरी एक्सपेंसिव मम्मी मेरी शादी नहीं है भैया वो वाला भी दिखाना ना वो कितना रुपया मीटर है वो बेबी ब्लू फर्स्ट वाला बट ये पूरा गाउन इसका नहीं बनाने का ना सिर्फ ऊपर का भाग के नीचे खाली ऊपर बना लिए मैं पूरा बनाऊं तो ही तुम उसका शो दिखाओ दिस इज व्हाट आई हैड इन इंस्पो द इंस्पो हैज ब्लाउज हैवी कट एंड देन नीचे खाली ओम्ब्रे वो तो डिजाइनर Or there are different fabric options. If you make a gown, it either has to be aaya. Hello. Abhi ye last time he didn't let me buy it, you know. इसका ही गाउन बनाने का ऐसा या तो ऐसा ये कट वर्क बनेगा तो फिर ऊपर और नीचे के लिए सेम कपड़ा लू कुछ भी पैटर्न चाहिए वो ले लो कुछ भी ले लू पर ये बहुत महंगा पड़े मम्मी मेरी शादी नहीं है नीचे सिर्फ ये इससे लेंगे क्या इसका कली काटेंगे नीचे ओम्ब्रे में एम्ब्रॉयडरी कर सकते हो टाइम है 15 करने को ये सेम मोतियों से इसको ना इधर तक ले सकते पेपलिंग तक ले सकते और फिर उसको प्लेन ले बट इसका घेरे के लिए क्या 7 मीटर कपड़ा 7,321 और नीचे कम भारी है इसका प्लेन का बना ये बॉडी अच्छा लगेगा आई थिंक दिस इज
इसका भी शाइन है कपड़े में, इससे थोड़ा और इससे थोड़ा सैटिन में नहीं है क्या? इससे ज्यादा सही किस्म ये क्या है? सैटिन है, स्वेट शिमर है क्या? स्वेट शिमर, स्वेट शिमर ले लूं? पहले प्लेन से ला लेते ना, अगर अपने को नीचे खाली लगेगा तो नीचे फिर बाद में पैच वर्क कर सकते हैं या लेस लगा सकते हैं। नीचे बूटी होगा, पहले से नहीं करना, पहले मेरे को दिखाना ढांचा से ला के पूरा बना के ट्राई कराऊंगा फिर खोलूंगा ना। नहीं नहीं खोलना नहीं है, ऊपर से एम्ब्रॉयडरी करोगे ना अगर करना भी है तो नहीं, बट नहीं करना है एम्ब्रॉयडरी, लगेगा प्लेन भी अच्छा लगेगा। एम्ब्रॉयडरी करना भी ना तो ऐसा करना है ओम्ब्रे में, ऊपर से नीचे थोड़ा आते, वैसे बूटी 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 नहीं चाहिए मेरे को। और ये काटने भी वाले हो अजहर, तो तुमको 1.5 मीटर लगेगा, 1 मीटर बस कटेगा पीस पूरा, सलंग कटने के बाद फिर पैटर्न कटता है। फुल स्लीव्स चाहिए मेरे को, दिस इज आल्सो वेरी नाइस, सी दिस मम्मा, या दैट्स व्हाट आई टोल्ड हिम, ही इज नॉट कट, ये भी बहुत अच्छा, दिस इज लिटिल यूनिक आल्सो, व्हाट्स दिस, दिस इज बेटर, दिस इज बेटर ऑन दिस कलर। इसमें क्या कलर्स है आपके पास? इसमें ओनियन पिंक है, दिखाओ, बेबी पिंक, अनियन पिंक इज लैवेंडर वाला पिंक, दी हैव अ लैवेंडर इन दिस आल्सो, तो वो दिखवा रहे। ऐसा कुछ ले वे नीचे के लिए तो, बिकॉज़ दिस फैब्रिक इज सैटिन, व्हाई किस में फॉल अच्छा इसमें नहीं आएगा। This is very common. This is night suit types. But this is trending, you know. Satin is. Where are you seeing all these trends? If you see my image gallery, now it's full with images from Pinterest. This is proper lavender, lavender. That was a little more pinkish. But this purple. Is a dirty lavender. Raw silk वगैरह है? Raw silk. वो steep रहेगा, वो कॉली नहीं आएगा। ठीक है, फिर ये बन जाएगा ना जो मेरे को बनाने का। Full sleeves cut work वाला। ठीक है then, let's go for it. But मेरे को max घेरा जी, कपड़ा बढ़ा दे जितना घेरा चाहिए उतना ले लेना। 6 मीटर से ज्यादा क्या? मैं पूरा थान ही ले लेती हूँ अजहर, तुमको और कुछ चाहिए? कितना रुपए में दे रहे हो भैया ये? 5,735 एंड दिस इज 2,495 इसका 1.5 लिया। अगर कटवर्क नहीं अच्छा लगने वाला तो कैंसिल कर देना, कि इसमें कटवर्क का ही शो है। ये जो कट दिया है ना, ये आएगा ना, ये बराबर इधर आना चाहिए, बट मैं बैग पैक रख सकती हूँ, तुम जिप पीछे दोगे ना? यहाँ तक कट देगी, कट देना, जिप पीछे देना, तो वो फिटिंग बराबर आएगा। श्रेमी की मर्मेड लाइन फ्लो ही रखो ना इधर, मर्मेड वाला अभी ट्रेंड में, बाद में वो आप अभी भी ट्रेंड में, तो इट वॉन्ट लुक। I'm actually thinking to dress the outfit down in the jewelry. जो नीचे का पार्ट रहेगा ना उसमें ऐसा कट्स दो, कुछ एलिमेंट रहेगा नीचे, वरना इट विल लुक वेरी क्लियर। हाँ ऐसी कटिंग स्ट्रेट भी कुछ जैसा अपना नॉर्मल घाघरा बनता है, वो घाघरा बन के और ये पॉइंट जो आएगा ना सीधा पॉइंट आके इसमें अटैच होगा, बस एकदम पतला सा। और क्या ऑप्शन है, वही चीज किया हुआ है। वो व्हाइट ड्रेस भी ऐसी था जैसे आप ये व्हाइट ड्रेस कल तूने पहनी थी, कट दिस स्कर्ट स्ट्रेट and then you join it here. Oh, that's how it is. Check the white dress also. It's the same one. The white dress what you wore on the band sometime previously. Maybe. कोई दिक्कत नहीं, कट जो आएगा बैक बैक में ना अटैचमेंट आएगा, 7 मीटर लियो इसके लिए, तुम यूज करना, वीडियो कॉल करूंगा और काटते रहूंगा बस।
कपड़े देखने कैसे खत्म होते हैं 2 मिनट ऐसे सेब में पूरा भी डीप कर देता हूँ और यहीं से जिप अपना चालू हो जाएगा और यहाँ से पार्ट जो है कट रहेगा ये सीधा सीधा घेरा आ जाएगा तो ये तो कट होएगा ना पीछे का भी कहाँ ऑफ कोर्स पीछे का भी इट्स अ फुल थिंग ठीक है ये भी कट दे दूंगा ऐसा कट तो तुम पूरा ही हो गया ना इतना अटैच रहेगा ना डायमंड कट होगा तुम्हारा डायमंड कटेगा ना है ना आगे पीछे हाँ हाँ आगे पीछे डायमंड कट देके ये जो इतना पार्ट बच रहा है हमारा इतना इसी में जीप आ जाएगा Several days later. Well, number one, क्या फ्लॉज है अभी बोलो अजहर ये बहुत नीचे हो गया क्या कट हाँ कट कहाँ नीचे है मैम तो लूज है बट मेरे को ऐसा लुक नहीं चाहिए था इतना मतलब अगर तुम दे रहे हो तो इसको एकदम पतला कर दो इधर आना चाहिए एक्चुअली मेरे को इधर चाहिए था अजहर इधर से शुरू करके इधर खत्म होना चाहिए ये तुमने बल्की पार्ट ली हो मेरी बॉडी का मेरे को ये पोर्शन नहीं चाहिए था तुम ये कर सकते हो अभी भी ये इधर काटो और इधर से मेरी ये स्कर्ट लो वैसे भी ये बहुत लंबी है इसको तुम ऊपर लो देखो देखो ये पार्ट ऐसा होना चाहिए नेक बराबर है स्लीव थोड़ी टाइट चलेगा हाँ बट ये थोड़ा और ऊपर से काटो समझे स्कर्ट बहुत ऊपर नहीं जा रही है No, this is the narrow portion of my body which I like emphasize. Like this portion what he is currently emphasizing is bulgy. It should be flattering to me, na. इसलिए तो मैं खुद बनाती हूँ ना रेडीमेड ही ले लेती ना ये बराबर आया गला पहली बार जिंदगी में अगर गला बराबर दिया तो और ये वैसे भी बहुत लंबा है मेरे लिए मुझे काटा कहाँ हूँ लेंथ को मेरे लगता है कैन कैन नहीं चाहिए सारा नहीं ना इसका फ्लो ऐसी अच्छा फ्लो अच्छा है ट्रिम में एकदम क्या बोल रही है ये सी दिस पोर्शन नो इफ आई पुल इट डाउन दिस ड्रेस दिस पार्ट ऑफ माय बॉडी आई डोंट वांट एंड दिस इज गिविंग अ वेरी बॉडी सूट पहनते ना वो वाले जो नीचे से बटन लगने वाला हो वैसा जो मेरा याद है सबरीना वाला गाउन था सबरीना की शादी में वैसा वाला बोल रही हूँ मैं कि खाली इधर से एग्जैक्टली ब्रा लाइन के नीचे आना चाहिए और इधर जाना चाहिए नीचे कैसा वो करेगा कैसे करोगे ये बहुत अच्छा लग रहा है टॉप है ना बहुत सुंदर कलर भी बहुत अच्छा स्लीव थोड़ी लूज है ना थोड़ा सा टाइट करूंगा यहाँ से फिटेड हो रहा है क्या ये नहीं जैसे कि आपको ये लेंथ यहाँ से चाहिए हाँ बट ये कट मेरे को एग्जैक्टली ब्रा लाइन के नीचे से चाहिए एक मिनट मुझे एक काम कर लेना बस हाँ सर देखो ये बेटर है कट पार्ट बराबर है इतना ऊपर लेने की जरूरत नहीं है ऊपर नहीं कर रहा हूँ सेट करने दो मुझे अच्छा ठीक थोड़ा सा ठीक है बराबर है ओके इधर ही मारो ओके बट इसको डीप करोगे ना ब्लाउज को कि इतना बस है मम्मी बस है इतना है ना अभी वो शेप बिगड़ जाएगा अगर वो ऊपर का काटेगा ना एटलीस्ट ये इतना फ्लैटरिंग है ना मतलब वर्थ है ना ये परफेक्ट है ये ज्यादा डीप नहीं है ये नेक है और ये थोड़ा सा जो कट है फ्लैटरिंग बिकॉज इफ आई कट एनी डीपर हो गया ना फिर हाथ ऊपर करूंगी तो वो प्रॉब्लम होगा ना ये ऑलरेडी हाथ ऊपर कर रही हूँ तो इतना आ रहा है ओके अभी स्लीव्स टाइट कर दो स्लीव्स तो मैं देख रही हूँ आधा इंच में बहुत आधा इंच आई थिंक टाइट हो जाएगा क्वार्टर इंच ना हाँ सिर्फ क्वार्टर इंच जो साड़ी के ब्लाउज में फिटिंग की थी ना वैसी सेम लूज हो रहा है तुम अस्तर इतनी मोटी क्यों डालते हो और मार्जिन बहुत छोड़ते हो ना उसकी वजह से होता है मार्जिन कम कर दो ना मेरे हाथ में नहीं मैं साड़ी के भी ब्लाउज में लगा इतना मस्त रखता हूँ बस इसमें हील्स पहनूंगी मम्मी आई थिंक नहीं क्यों फ्लैट सी पहन सबको झुकते झुकते गले लगते लगते कमर की वाट लग जाएगी ठीक है सही है ना सही है फिनिशिंग में नीचे क्या दोगे सिर्फ सिलाई मार दोगे सिलाई मैं सोच रही थी वो वायर वाला होता है नहीं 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 वो अभी वो छोटे बच्चों के जैसा एक घंटे का काम है मैक्सिमम उससे कम ही है थोड़ा ऊपर लू क्या मम्मी मेरा टैटू नहीं दिख रहा है थोड़ा बराबर है मैम ऊपर मतलब अब बस लाइन पूरा दिखने लगेगा ठीक है ओके जैसा हाथ करोगे पूरा ठीक है और जिप की फिनिशिंग करके लाना जिप लग नहीं रही है बराबर बट बैक से मस्त लग रहा है कपड़े का शो भी आ रहा है इतना वही ना इतना बड़ा कपड़ा है तो शो आ रहा है बाकी तो छोटा छोटा चित्र पहने I really liked how the outfit turned out. बहुत ही flowy fabric था और नीचे हमने कैन कैन नहीं डाला तो I love how easy going and convenient and comfortable it is to walk and twirl around. Does not make the outfit very heavy because the design had this edgy cut work जो साइड में slits लगा है और deep neck is something I always prefer with my Indians but also a sharp deep neck, not a broad deep neck. तो इसमें लेस लगाने की भी जरूरत नहीं पड़ी because हमने अच्छा महंगा कपड़ा खरीदा है ऊपर के टॉप के लिए so it really stood out and did justice to all the elements of the outfit. Overall, I see myself wear this to like an engagement function, a cocktail or another sangeet. Plus, ye color kitna sundar lag raha hai. It really complements the brown Indian skin tone very beautifully. Let me know in the comments ki aapko ye outfit kaisa laga. Mera overall outfit 7000 ke aaspaas ho gaya hai. Sare details main description box mein mention kar dungi. So, you will have all the information you need. If you like this video, give it a big thumbs up and I will see you in the next one. Bye!